हेलो फ्रेंड्स, आज हमारे पास आई है पल्सर NS 200 जिसके इंजन में से बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही थी। जब हमने चेक किया तो पता लगा इसकी टाइमिंग चेन और टैवर्ट दोनों बहुत ज़्यादा लूज़ थे और किसी ने टाइमिंग चेन का टेंशनर को वेल्डिंग करवा कर डाला हुआ था, जिसके कारण इसकी ऑयल लीकेज की प्रॉब्लम भी हो गई थी। तो आज हमने इसको खोला है, इसकी ओवरऑल ओके करके जेन्युइन सामान डाल के इसको फिटिंग स्टार्ट करते हैं। अब आप इसका फाइनल रिज़ल्ट चेक कर सकते हैं। हमने इसमें सिर्फ टाइमिंग चेन और एक इनलेट रोकर डाला है जो कि बिल्कुल कट गया था सिर्फ, और एक ऑयल इंजन ऑयल नया डाला है बस। बाकी सारा सामान जेन्युइन कंपनी फिटेड ही है, कोई पिस्टन वगैरह वॉल कुछ नहीं डाला।